श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। ओम आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। Namaskar. Namaskar. Today we read chapter 28 of KishkindhaKandam, which has 66 verses. Even though unable to bear the cool weather during the monsoon, emaciated as he was due to the agony of his separation from Sita, and chatting with Lakshmana on the unbearability of his said separation from Sita, SriRama describes the rainy season. आज हम किष्किंधा कांड के अष्टविंशा सर्ग का पठन पाठन और श्रवण करेंगे। इसमें 66 श्लोक हैं। श्री राम के द्वारा वर्षा ऋतु का वर्णन। स तदा वालिनं हत्वा सुग्रीवम् अभिषिच्य च वसन् माल्यवतः पृष्ठे रामो लक्ष्मणम् अब्रवीत्। इस प्रकार वाली का वध और सुग्रीव का राज्याभिषेक करने के अनंतर माल्यवान पर्वत के पृष्ठभाग में निवास करते हुए श्री रामचंद्र जी लक्ष्मण से कहने लगे, Having made short work of Vali and installed Sugriva on the throne of Kishkinda, and dwelling on the tableland of Mount Malyavan Prasavarna, Sri Rama now spoke as follows to Lakshmana. अयं सकालः संप्राप्तः समयो अद्य जलागमः संपश्य त्वं नभो मेघैः संवृतं गिरिसन्निभैः। सुमित्रा नंदन, अब ये जल की प्राप्ति कराने वाला वह प्रसिद्ध वर्षा काल आ गया है। देखो, पर्वत के समान प्रतीत होने वाले मेघों से आकाश मंडल आच्छन्न हो गया है। The well-known rainy seasons, which was mutually fixed upon as an interval during which no endeavor of search or for the search of Sita was to be made, has duly commenced today. Perceive you the sky overcast with clouds resembling mountains in size. नवमास धृतं गर्भं भास्करस्य गभस्तिभिः पीत्वा रसं समुद्राणां द्यौहि प्रसूत रसायनम। ये आकाश स्वरूपा तरुणी सूर्य की किरणों द्वारा समुद्रों का रस पीकर कार्तिक आदि 9 मास तक धारण किए हुए गर्भ के रूप में जल रूपी रसायन को जन्म दे रही है। Having sucked up the water of the oceans through the sun's rays, the sky is giving birth to the life-giving showers as a fetus carried in the womb for 9 months, that is from October to June. शक्यं अंबर मारुह्य मेघ सोपान पंक्तिभिः कुटजार्जुन मालाभिः अलंकर्तुं दिवाकरः। इस समय मेघ रूपी सोपान पंक्ति सीढ़ियों द्वारा आकाश में चढ़कर गिरि मल्लिका और अर्जुन पुष्प की मालाओं से सूर्य देव को अलंकृत करना सरल सा हो गया है। Ascending to the heavens by the stairway of the clouds, it is possible to adorn the sun with garlands of Putaja and Arjuna flowers, so commonly found during the rainy season. संध्यारागोत्थितैः ताम्रैः अन्तेषु अपि च पाण्डुभिः स्निग्धैः अभ्रपटच्छेदैः बद्ध व्रणीमिव अंबरम। संध्या काल की लाली प्रकट होने से बीच में लाल तथा किनारे के भाग में श्वेत एवं स्निग्ध प्रतीत होने वाले मेघ खंडों से आच्छादित हुआ आकाश ऐसा जान पड़ता है मानो उसने अपने घाव में रक्त रंजित सफेद कपड़ों की पट्टी बांध रखी हो। The sky appears as though its wounds have been dressed with the moisture-laden white rags of clouds, red in the border, tinged as they were with the glow of twilight. मंद मारुति निश्वासं संध्या चंदन रंजितम आपंडु जलदम भाति काम तुरम इवांबरम। मंद मंद हवा निश्वास से प्रतीत होती है। संध्या काल की लाली लाल चंदन बनकर ललाट आदि अंगों को अनुरंजित कर रही है तथा मेघ रूपी कपोलों कुछ कुछ पांडुवन का प्रतीत होता है। इस तरह यह आकाश कामातुर पुरुष के समान जान पड़ता है।
with the gentle winds for its size and its ashen clouds, which are suggestive of a pale face. The sky, which is painted with red sandal paste in the form of the glow of the twilight, appears lovesick, as it were. एषा घर्म परिक्लिष्टा नववारि परिप्लुता सीतेव शोकसंतप्ता मही बाष्पं विमुञ्चति। जो ग्रीष्म ऋतु में धाम से तप गई थी, वह पृथ्वी वर्षा काल में नूतन जल से भीग कर सूर्य किरणों से तपी हुई और आंसुओं से भीगी हुई शोक संतप्त सीता की भांति बाष्प विमोचन उष्णता का त्याग अथवा अश्रुपात कर रही है। Tormented with sunshine in the first instance and eventually immersed in fresh rain water, the earth is radiating heat even as Sita, who is tormented with grief, is shedding tears profusely before my mind's eyes. मेघोदर विनिर्मुक्ताः कर्पूरदल शीतलाः शक्यम् अंजलिभिः पातुं वाताः केटक गंधिनः। मेघ के उदर से निकली कपूर की डाली के समान ठंडी तथा केवड़ों की सुगंध से भरी हुई इस बरसाती वायु को मानो अंजलियों में भरकर पिया जा सकता है। Released from the interior of clouds and cool as a leaf painted with camphor paste and charged with the fragrance of ketaka flowers, the wind can, as it were, be imbibed with the hollow of one's palms. एष फुल्लार्जुनः शैलः केतकैः अभिवासितः सुग्रीव इव शान्तारिः दाराभिः अभिषिच्यते। ये पर्वत जिस पर अर्जुन के वृक्ष खिले हुए हैं तथा जो केवड़ों से सुवासित हो रहा है, शांत हुए शत्रु वाले सुग्रीव की भांति जल की धाराओं से अभिषेक हो रहा है। With its Arjuna trees in blossom and its enemy in the form of wildfire come to an end, this Prasavarna mountain, which is made fragrant with ketaka flowers, is being bathed with torrents, even as Sugriva, who is adorned with garlands of Arjuna flowers, and whose raiment is charged with the fragrance of ketaka flowers, and whose enemy in the form of his own elder brother has come to an end, is being bathed with torrents poured from pitchers. मेघ कृष्णाजिनधरा धारा यज्ञोपवीतिनः मारुता पूरित गुहाः प्रादीता इव पर्वताः। मेघ रूपी काले मृग चरम तथा वर्षा की धारा रूप यज्ञोपवीत धारण किए वायु से पूरित गुफा या हृदय वाले ये पर्वत ब्रह्मचारियों की भांति मानो वेद अध्ययन आरंभ कर रहे हैं। Wearing a black deer skin in the form of dark clouds and sacred threads in the form of torrents, and with their caverns filled with winds, and as such emitting a sound like that of reciting the Vedas, the mountains look like religious students who have commenced their study of the Vedas. काशाभिरिव हेमिभिः विद्युद्भिः अभिताडितम् अंतः तनित निर्घोषम स वेदनम इवांबरम। ये बिजलियां सोने के बने हुए कोड़ों के समान जान पड़ती हैं। इनकी मार खाकर मानो व्यक्ति हुआ आकाश अपने भीतर व्यक्त हुए मेघों की गंभीर गर्जना के रूप में अर्तनाद सा कर रहा है। Lashed on all sides with whips of gold in the form of lightnings and emitting groans in the form of pearls of thunder, the sky appears full of anguish inside. नील मेघाश्रिता विद्युत पुरंती प्रतिभाति में स्फुरंती रावणस्य अंके वैदेहीव तपस्विनी। नील मेघ का आश्रय लेकर प्रकाशित होती हुई ये विद्युत मुझे रावण के अंक में छटपटाती हुई तपस्विनी सीता के समान प्रतीत होती है। Flashing in the interior of a somber cloud, the lightning appears to me like the poor Sita, a princess of Videhi territory struggling in the arms of Ravana. इमास्ता मन्मथवतां हिताः प्रतिहता दिशः
अनुलिप्ता इव गणैः नष्टग्रहनिका निशाकराः। बादलों का लेप लग जाने से जिनमें ग्रह नक्षत्र और चंद्रमा अदृश्य हो गए, तब जो नष्ट सी हो गई है, जिनके पूर्व पश्चिम आदि भेदों का विवेक लुप्त सा हो गया है, वह दिशाएं उन कामियों को जिन्हें प्रेयसी का संयोग सुख सुलभ है हितकर प्रतीत होती है। Smeared as it were with clouds and therefore obscured, these well-known quarters in which the planets, including the moon, have ceased to appear, are favorably disposed to those who are pierced with darts of love in the absence of their beloved. क्वचित् बाष्पाभिः समृद्धान् वर्षागम समुत्सुकान् कुटजान् पश्य सौमित्रे पुष्पितान् गिरिसानुषु मम शोकाभिभूतस्य कामसन्दीपनान् स्थितान्। सुमित्रा नंदन, देखो इस पर्वत के शिखरों पर खिले हुए कुटिज जैसी कैसी शोभा पाते हैं। कहीं तो पहली 4 बार वर्षा होने पर भूमि से निकले हुए भाप से ये व्यक्त हो रहे हैं, और कहीं वर्षों के आगमन से अत्यंत उत्सुक हर्षोत्फुल्ल दिखाई देते हैं। मैं तो प्रिय विरह के शोक से पीड़ित हूँ, और ये कुटिज पुष्प मेरी प्रेम अग्नि को उद्वित कर रहे हैं। Look at that kutija tree in blossom, expressive of joy, standing on the mountain peaks. Trees which are withered at places by the heat radiated by the earth after a fresh shower and appear as though bathed in tears, while at other places they look sated through rainfall, as a lover feels on meeting his beloved, and thus rekindle love in me, even though I am overwhelmed with grief, O son of Sumitra. रजः प्रशान्तं सहिमो अद्य वायुः निदाग दोषप्रसराः प्रशान्ताः स्थिता हि यात्रा वसुधादीपानां प्रवासिनो यान्ति नराः स्वदेशान्। धरती की धूल शांत हो गई, अब वायु में शीतलता आ गई, गर्मी के दोष का प्रसार बंद हो गया। अब भूपालों की युद्ध यात्रा रुक गई और परदेशी मनुष्य अपने अपने देश को लौट रहे हैं। The dust of roads has now settled due to the recent shower. The wind is cool and the aggravation of the evils, such as heat of hot weather, has ceased. The expeditions for conquest of the rulers of the earth have actually come to a standstill, and people living away from their home are returning to their own land. संप्रस्थिता मानसवासलुब्धाः प्रियान्विताः सम्प्रति चक्रवाकाः अभीक्ष्ण वर्षोदक विक्षतेषु यानानि मार्गेषु न संपतन्ति। मानसरोवर में निवास के लोभी हंस वहां के लिए प्रस्थित हो गए। इस समय चकवे अपनी प्रियाओं से मिल रहे हैं। निरंतर होने वाली वर्षा के जल से मार्ग टूट फूट गए हैं, इसलिए उन पर रथ आदि नहीं चल रहे हैं। Covetous of sojourn in the Manasarovar lake, which is in Tibet, swans are well on their way to their region, and the Chakravaka birds, the red geese, are now united with their mates. Conveyances such as the chariot no longer venture on the roads, which are badly damaged due to repeated showers. क्वचित् प्रकाशं क्वचित् अप्रकाशं नभः प्रकीर्णाम्बुदरं विभाति क्वचित् क्वचित् पर्वत सन्निरुद्धं रूपं यथा शान्तमहार्णवस्य। आकाश में सब और बादल चिटके हुए हैं। कहीं तो उन बादलों में ढक जाने के कारण आकाश दिखाई नहीं देता, और कहीं उनके फट जाने पर स्पष्ट दिखाई देने लगता है। ठीक उसी तरह जैसे जिसकी तरंग मालाएं शांत हो गई हो, उस महासागर रूप कहीं तो पर्वत मालाओं से छिप जाने के कारण नहीं दिखाई देता, और कहीं पर्वतों का आवरण ना होने से दिखाई देता है। The sky, which is visible at places and invisible at other places, due to clouds being scattered here and there, appears like the surface of an unruffled ocean, interspaced here and there with hills. व्यामिश्रितं सर्ज कदम्ब पुष्पैः नवं जलं पर्वत धातु ताम्रं मयूर केकाभिः
अनुप्रयातं शैलापगाः शीघ्रतरं वहन्ति। उस समय पहाड़ी नदियां वर्ष के नूतन जल को बड़े वेग से बहा रही हैं। वह जल सर्ज और कदम के फूलों से मिश्रित है। पर्वत के गेरू आदि धातुओं से लाल रंग का हो गया है तथा मयूरों की केक ध्वनि उस जल के कलकल नाद का अनुसरण कर रही है। The mountain streams very swiftly carry to the sea their fresh waters, which are strewn with sarja and kadamba flowers, nay, are reddened with the mineral deposits of rocks and are followed by the cries of peacocks. रसाकुलं षट्पद सन्निकाशं प्रबुध्यते जम्बुफलं प्रकामम् अनेकवर्णं पवनावधूतं भूमौ पतति आम्रफलं विपक्वम्। काले काले भौरों के समान प्रतीत होने वाले जामुन के सरस फल आजकल लोग भी भरकर खाते हैं और हवा के वेग से हिले हुए आम के पके हुए बहुरंगी फल पृथ्वी पर गिरते रहते हैं। The fruits of jumbo rose apple trees, which are bursting with juice and fully resemble a black bee in color, are partaken of freely by the people, while mango fruits, which assume diverse hues on getting fully ripe, fall to the earth when shaken by the wind. विद्युत्पतकाः स बलाकमालाः शैलेन्द्रकूटाकृति सन्निकाशाः गर्जन्ति मेघाः समुदीर्णनादा मत्ता गजेन्द्रा इव संयुगस्थाः। जैसे युद्ध स्थल में खड़े हुए मतवाले गजराज उच्च स्वर से चिंगड़ते हुए, उसी प्रकार गिरिराज के शिखरों की सी आकृति वाले मेघ जोर जोर से गर्जना कर रहे हैं। चमकती हुई बिजलियां उन मेघ रूपी गजराजों पर पताकाओं के समान फहरा रही हैं और बगलों की पंक्तियां माला के समान शोभा देती हैं। With the lightning for their banner and adored with garlands in the space of rows of herons and the clouds whose appearance resembles the shape of a mountain peak and which emit a loud peal of thunder, resemble like elephants in rut standing in battle array. वर्षोदका अप्यायित शाद्वलानि प्रवृत्त निरोत्सव बर्हिणानि वनानि निर्वृष्ट बलाहकानि पश्य अपराग्निवेशु अधिकम विभान्ति। देखो, अपराह काल में इन वनों की शोभा अधिक बढ़ जाती है। वर्षा के जल से इनमें हरी हरी घासें बढ़ गई हैं। झुंड के झुंड मोरों के अपना नृत्य उत्सव आरंभ कर दिया है और मेघों ने इनमें निरंतर जल बरसाया है। Lo, with their grass made richer by the rain water, their peacocks having commenced their festivities of dance, the woodlands on which the clouds have poured their copious showers look more charming during the afternoons. समुद्वहन्तः सलिलाति भारं बलाकिनो वारिधरा नदन्तः महस्सु शृंगेषु महीधराणां विश्रम्य विश्रम्य पुनः प्रयान्ति। बक पंक्तियों से सुशोभित ये जलधर मेघ जल का अधिक भार ढोते और गरजते हुए बड़े बड़े पर्वत शिखरों पर मानो विश्राम ले लेकर आगे बढ़ते हैं। Having rested again and again on the colossal peaks of mountains, the thundering clouds adorned with herons and strenuously carrying the big load of water resumed their journey. मेघाभिकामा परिसंपतन्ति सम्मोदिता भाति बलाक पंक्तिः वातावधूता वर पौंडरीकी लंबेव माला रुचिरांबरस्य। गर्भ धारण के लिए मेघों की कामना रखकर आकाश में उड़ती हुई आनंद मगन बालिकाओं की पंक्ति जैसे जान पड़ती है, मानो आकाश के गले में हवा से हिलती हुई श्वेत कमलों की सुंदर माला लटक रही हो। Flying with speed in a flock with the longing to meet the cloud, their beloved and highly rejoiced rows of herons look like a long garland of excellent lotuses shaken by the wind and adoring the charming sky. बालेन्द्र गोपान्त रचित्रे तेन विभाति भूमिः नव शाद्वलेन।
गात्रानुपृक्तेन शुकप्रभेन नारीव लाक्षोक्षित कम्बलेन। छोटे छोटे इंद्र गोप वीर बहुटी नामक कीड़ों से बीच बीच में विचित्रित हुए नूतन घास से आच्छादित भूमि उस नारी के समान शोभा पाती है जिसने अपने अंग पर तोते के समान रंग वाला एक ऐसा कंबल ओढ़ रखा हो जिसके बीच बीच में महावर के रंग से रंग कर विचित्र शोभा से संपन्न गया हो। With its carpet of fresh grass speckled here and there with young Indragopa insects, the earth looks charming like a woman with a blanket of parrot-like green hue sprinkled with the cochineal's red sap closely wrapped about her limbs. निद्रा शनैः केशवम् अभ्युपैति द्रुतं नदी सागरम् अभ्युपैति हृष्टा बलाका घनम अभ्युपैति कांता सकामा प्रियम अभ्युपैति। चौमासे के इस आरंभ काल में निद्रा धीरे धीरे भगवान केशव के समीप जा रही है। नदी तीव्र वेग से समुद्र के निकट पहुंच रही है। हर्ष भरी बालाका उड़कर मेघों की ओर जा रही हैं और प्रियतमा सकाम भाव से अपने प्रियतम की सेवा में उपस्थित हो रही है। Sleep slowly steals over Lord Vishnu. The river runs swiftly to the sea. The female heron joyously moves on her wings to the cloud, while a loved woman full of longing approaches her darling. जाता वनान्ताः शिखि सुप्रनृत्ता जाताः कदम्बाः सखदम्ब शाखाः जाता वृषा गोषु समान कामा जाता मही सस्य वनाभिरामा। वन प्रांत मोरों के सुंदर नृत्यों से सुशोभित हो गए हैं। कदम वृक्ष फूलों और शाखाओं से संपन्न हो गया है। सांड गौओं के प्रतीक उन्हीं के समान काम भाव से आसक्त है और पृथ्वी हरी हरी खेती तथा हरे भरे वनों से अत्यंत रमणीय प्रतीत होने लगती है। The forest regions have become gay due to the charming and joyous dance of peacocks. The kadamba trees have exhibited flowers of their bows. The bulls have become eager for union with the cows, which are equally so. The earth has assumed an attractive appearance by its cornfields and woodlands. वहन्ति वर्षन्ति नदन्ति भान्ति ध्यायन्ति नृत्यन्ति समाश्वसन्ति नद्यो गणा मत्तगजा वनान्ताः प्रिया विहीनाः शिखिनः प्लवंगमाः। नदियां बह रही हैं, बादल पानी बरसा रहे हैं, मतवाले हाथी चिंगाड़ रहे हैं, वन प्रांत शोभा पा रहे हैं। प्रीतमा के संयोग से वंचित हुए वियोगी प्राणी चिंता मगन हो रहे हैं, मौन नाच रहे हैं और वानर निश्चिंत एवं सुखी हो रहे हैं। Rivers rush onwards, clouds discharge their water, elephants in rut trumpet, the forest regions assuming a charming look. Lovers bereft of their loved ones remain immersed in their thought. Peacocks dance and the monkeys feel reassured due to the abundance of fruit. प्रहर्षिताः केतकी पुष्पगन्धाम् आग्राय मत्ता वन निर्झरेषु प्रपात शब्दा कुलिता गजेन्द्राः सार्धं मयूरैः समदा नदन्ति। वन के झरनों के समीप क्रीड़ा से उल्लासित हुए मध्यवर्षी गजराज केवड़े के फूलों की सुगंध सूंघ कर मतवाले हो उठे और झरने के जल के गिरने से जो शब्द होता है उससे आकुल हो ये मोरों के बोलने के साथ साथ स्वयं भी गर्जना करते हैं। Feeling overjoyed in the midst of Sullivan cascades and getting intoxicated on inhaling the fragrance of the ketaki flowers, nay, bewildered to hear the sound of waterfalls, the lordly elephants in rut emit a shrill cry along with the peacocks. धारा निपातैः अभिहन्यमानाः कदम्ब शाखासु विलम्बमानाः शनार्जितं पुष्प रसावगाढं शनैर्मदं
षट् चरणाः त्यजन्ति। जल की धारा गिरने से आहत होते हुए कदम की डालियों पर लटकते हुए भ्रमर तत्काल ग्रहण किए पुष्प पर से उत्पन्न गाढ़ मत को धीरे धीरे त्याग रहे हैं। Being smitten with showers, the black bees resting on the branches of the Kadamba trees gradually shed their inebriety developed in movements and heightened by the sucking of honey of flowers. अंगार चूर्णोत्कर सन्निकाशैः फलैः सुपर्याप्तरसैः समृद्धैः जम्बूद्रुमाणां प्रबिभान्ति शाखा निपीयमाना इव षट्पदौगैः। कोयलों की चूर्ण राशि के समान काले और प्रचुर रस से भरे हुए बड़े बड़े फलों से लदी हुई जामुन वृक्ष की शाखाएं ऐसे जान पड़ती हैं मानो भ्रमरों के समुदाय उनमें सट कर उनके रस पी रहे हैं। With their full-grown fruits looking like balls of powdered coal and containing copious juice, the branches of Jambu, the rose apple trees, appear as though being sucked to their hearts' content by swarms of black bees. तडित् पताकभिः अलङ्कृतानाम् उदीर्ण गम्भीर महारवाणां विभान्ति रूपाणि बलाहकानां रणोत्सुकानाम् इव वारणानाम्। विद्युत रूपी पताकाओं से अलंकृत एवं जोर जोर से गंभीर गर्जना करने वाले इन बादलों के रूप युद्ध के लिए उत्सुक हुए गजराज के समान प्रतीत होते हैं। The forms of clouds decorated with flags in the shape of flashes of lightning and emitting deep and loud peals look charming, like those of the elephants eager for a combat. मार्गानुगः शैलवनानुसारी सम्प्रस्थितो मेघरवं निशम्य युद्धाभिकामः प्रतिनादशङ्की मत्तो गजेन्द्रः प्रतिसन्निवृत्तः। पर्वतीय वनों में विचरण करने वाले तथा अपने प्रतिद्वंदी के साथ युद्ध की इच्छा रखने वाले मदमद गजराज जो अपने मार्ग को अनुसरण करके आगे बढ़े जा रहे हैं, पीछे से मेघ की गर्जना सुनकर प्रतिपक्षी हाथी की गर्जना की आशंका करके सहसा पीछे को लौट पड़ा। Duly set out with a keen desire to fight, and already on its way, the lordly elephant in rut, roaming about in forests of mountains, definitely turns back on hearing the rumbling of clouds behind its back and suspecting it to be a summon to the contest for a rival elephant. क्वचित् प्रगीता इव षट्पदौगैः क्वचित् प्रनृत्ता इव नीलकण्ठैः क्वचित् प्रमत्ता इव वारणेन्द्रैः विभान्ति अनेकाश्रयिनो वनान्ताः। कहीं भ्रमर के समूह गीत गा रहे हैं, कहीं मोर नाच रहे हैं और कहीं गजराज मतमत होकर विचर रहे हैं। इस प्रकार ये वन प्रांत अनेक भावों के आश्रय से बनकर शोभा पा रहे हैं। Singing melodiously as it were at one place through swarms of bees and dancing gaily as it were at another through peacocks, the blue-necked birds, and as though getting furious elsewhere through lordly elephants, the forest regions appear endowed with different characteristics at one and the same time. Kadamba Sarja Arjuna Kandaladhya Vananta Bhumir Madhuvari Purna Mayura Mattabhihi Utha Pranrittaihi Apana Bhumi Pratima Vibhati. कदम्ब सर्च अर्जुन और स्थल कमल से संपन्न वन के भीतरी की भूमि मधु जल से परिपूर्ण हो मोरों के मधुयुक्त कलरवों और नृत्यों से उपलक्षित होकर अपान भूमि मधुशाला के समान प्रतीत होती है। Abounding in Kadamba, Sarja, Arjuna and Kandala trees, full of water, sweet as honey, and characterized by the joyous cries and dance of peacocks. The land of the forest region looks charming, like a land reserved for drinking, where Kadamba, Sarja, Arjuna and Kandala flowers are had in abundance. Wine is stored in large quantities and drunken men sing and dance merrily.
मुक्ता समाभं सलिलं पतद् वै सुनिर्मलं पत्र पुटेषु लग्नं हृष्टा विवर्णाच्छदना विहंगाः सुरेंद्रदत्तं तृषिताः पिबन्ति। आकाश से गिरता हुआ मोती के समान स्वच्छ एवं निर्मल जल पत्तों के दानों में संचित हुए देख प्यासे पक्षियों पपीहे हर्ष से भरकर देवराज इंद्र के लिए दिए हुए उस जल को पीते हैं। वर्षा से भीग जाने के कारण उनकी आंखें विविध रंग की दिखाई देती हैं। Thirsty birds actually drink with joy the crystal clear water poured by Indra, the ruler of gods, and resting in the first instance on the cup like leaves, and then dripping from them like pearls, their wings getting discolored due to their being drenched. चट्पाद तंत्री मधुराभिजानं प्लवंगमो उदीरित कंठतालम आविष्कृतं मेघ मृदंगनादैः वनेषु संगीतमिव प्रवृत्तम्। ब्रह्मर रूप वीणा की मधुर झनकार हो रही है, मेंढकों की आवाज कंठताल सी जान पड़ती है, मेघों की गर्जना के रूप में मुद्रित बज रहे हैं। इस प्रकार वनों में संगीतोत्सव का आरंभ सा हो रहा है। Concerted music produced by the sound of wooden tom-toms in the form of rumbling of clouds and accompanied by the sweet melody of the veenas in the form of the humming of the bees and the sound of beating time with the throat in the form of the croaking of the frogs has started as it were in the woodlands. क्वचित् प्रनृत्यैः क्वचित् उन्नदद्भिः क्वचिच्च वृक्षाग्र निषण्ण कायैः व्यालम्ब बर्हाभरणैः मयूरैः वनेषु संगीतमिव प्रवृत्तम्। विशाल पंख रूपी आभूषणों से विभूषित मोर वनों में कहीं नाच रहे हैं, कई जोर जोर से मीठी बोली बोल रहे हैं और कई वृक्षों की शाखाओं पर सारे शरीर का बोझ डालकर बैठे हुए हैं। इस प्रकार उन्होंने संगीत नाच गाना का आयोजन सा कर रखा है। Nay, music with dancing has been set in operation, as it were in the woodlands by peacocks merrily dancing at one place, singing loudly like singers at another, and resting elsewhere with their bodies supported on tree tops, as though witnessing the dancing and listening to the music, and with their jewel-like tails hanging loose. स्वनैर्गणानां प्लवगाः प्रबुद्धा विहाय निद्रां चिरसन्निरुद्धाम् अनेक रूपाकृति वर्णनाधा नवाम्बुधारा विहता नदन्ति। मेघों की गर्जना सुनकर चिरकाल से रोकी हुई निद्रा को त्याग कर जागे हुए अनेक रूप आकार वर्ण और बोली वाले मेंढक नूतन जल की धारा से अभी हत होकर जोर जोर से बोल रहे हैं। Shaking off their protected slumber in the form of hibernation, when roused by the repeated rumblings of clouds, frogs of different forms and shapes and colors and uttering various sounds croak on being whipped by the fresh showers. नद्यः समुद्वाहित चक्रवाकाः तटानि शीर्णानि अपवाहयित्वा दृप्ता नव प्रावृत पूर्णभोगा द्रुतं स्वभर्तारम् उपोपयान्ति। कामतुर युवतियों की भांति दर्प भरी नदियां अपने वक्ष पर अरोजों के स्थान में चक्रवाकों को वहन करती हैं और मर्यादा में रखने वाले जीन शीन कुलगारों को तोड़ फोड़ एवं दूर बहाकर नूतन पुष्प आदि के उपहार से पूर्ण भोग के लिए सादर स्वीकृति अपने स्वामी समुद्र के समीप वेग पूर्वक चली जा रही हैं। Washing away their broken banks, impeding their motion towards the sea, the proud rivers, like young women, with the Chakravaka birds borne on their surface, like a pair of heavy heaving breasts, rush to meet their lord, the sea, chosen for full enjoyment, with offerings in the shape of flowers, etc. नीलेषु नीला नववारि पूर्णा मेघेषु मेघाः प्रतिभान्ति सक्ताः दवाग्निदग्धेषु दवाग्निदग्धाः
शैलेषु शैला इव बद्धमूलाः। नीले मेघों से सटे हुए नूतन जल से परिपूर्ण नील मेघ ऐसे प्रतीत होते हैं मानो दावनाल से जले हुए पर्वतों में दावनाल से हुए दूर पर्वत दूसरे पर्वत बद्धमूल होकर सट गए हैं। Clinging to other dark clouds, somber clouds charged with fresh water, appear like rocks scorched with a forest conflagration, cohering with others such rocks with their bases firmly rooted. प्रमत्थ सन्नादित बर्हिणानि सशक्र गोपाकुल शाद्वलानि चरन्ति नीपार्जुन वासितानि गजाः सुरम्यानि वनान्तराणि। जहां मतवाले मोर कलनाद कर रहे हो, जहां की हरी हरी घास में वीर बहुटियां के समुदाय से व्याप्त हो रही हैं तथा जो नीप और अर्जुन वृक्ष के फूलों की सुगंध से सुवासित है, उन परम रमणीय वन प्रांतों से बहुत से हाथी विचरार करते हैं। Elephants range over exceptionally delightful woodlands in which the cries of peafowl fully in heat are heard, in which plots of grass are speckled with insects called by the name of Indragopa and which are rendered fragrant by Nipa and Arjuna trees. नवाम्बुदारा हत केसराणि धृतं परित्यज्य सरोरुहानि कदम्ब पुष्पाणि सकेसराणि नवानि हृष्टा भ्रमराः पिबन्ति। भ्रमरों के समुदाय नूतन जल की धारा से नष्ट हुए केसर वाले कमल पुष्पों की तुरंत त्याग कर केसर शोभित नवीन कदम पुष्पों का रस बड़े हर्ष के साथ पी रहे हैं। Definitely ignoring the lotus flowers whose filaments have been destroyed by recent showers, black bees full of joy suck the honey of fresh kadamba flowers whose filaments are intact. मत्ता गजेन्द्रा मुदिता गवेन्द्रा वनेषु विक्रान्ततरा मृगेन्द्राः रम्या नगेन्द्राः निभृता नरेन्द्राः प्रक्रीडितो वारिधारैः सुरेन्द्रः। गजेंद्र हाथी मतवाले हो रहे हैं, गवेंद्र वृषभ आनंद में मगन हैं, मृगेंद्र सिंह वनों में अत्यंत पराक्रम प्रकट कर रहे हैं, नगेंद्र बड़े बड़े पर्वत रमणीय दिखाई देते हैं, नरेंद्र राजलोक मौन है, युद्ध विषय का उत्साह छोड़कर बैठे हैं और सुरेंद्र इष्ट इंद्रदेव जलधरों के साथ क्रीड़ा कर रहे हैं। Lordly elephants roam about in rut, bulls feel rejoice, the king of beasts exhibit greater prowess in forests, the foremost of mountains have assumed a lovely look, kings are quiet, having put off their plans of conquest, while Indra, the ruler of gods, is engaged in this brisk sport with the clouds. मेघाः समुद्भूत समुद्रनाथा महाजलौघैः गगनावलम्बाः नदीस्तटाकानि सरांसि वापिः महीं च कृष्णाम् अपवाहयन्ति। आकाश में लटके हुए ये मेघ अपनी गर्जना से समुद्र के कोलाहल को तिरस्कृत करके अपने जल के महान प्रवाह से नदी तालाब सरोवर बावली तथा समुची पृथ्वी को आप्लावित कर रहे हैं। With their big torrents, clouds hanging over the sky and drowning the roar of the seas, make the rivers, ponds, lakes, and tanks overflow and flood the whole land. वर्षप्रवेगा विपुलाः पतन्ति प्रवान्ति वाताः समुदीर्णवेगाः प्रनष्टकूलाः प्रवहन्ति शीघ्रं नद्यो जलं विप्रतिपन्नमार्गाः। बड़े वेग से वर्षा हो रही है, जोरों की हवा चल रही है और नदियां अपने कगारों को काटकर अत्यंत तीव्र गति से जल बहा रही हैं। उन्होंने मार्ग रोक दिए हैं। Abundant downpours descend on earth, winds blow with redoubled violence, while rivers, with their banks extensively washed away, carry their water swiftly, rendering the roads impassable. नरेन्द्रा इव पर्वतेन्द्राः सुरेन्द्रदत्तैः पवनोपनीतैः गणाम्बुकुम्भैः अभिषिच्यमाना
रूपं श्रियं स्वामिव दर्शयन्ति। जैसे मनुष्य जल के कलशों से नरेश का अभिषेक करते हैं, उसी प्रकार इंद्र के दिए और वायु देव के द्वारा लाए गए मेघ रूपी जल कलशों से जिनका अभिषेक हो रहा है, पर्वत राज अपने निर्मल रूप तथा शोभा संपत्ति का दर्शन सा करा रहे हैं। Being bathed as rulers of men are by men, with water carried in pitchers in the form of clouds by the wind god as a gift from Indra, the ruler of gods. The foremost of mountains exhibit their beauty and the splendor, as it were. गणोपगूढं गगनं च तारा न भास्करो दर्शनम् अभ्युपैति। नवैः जलौघैः धरणी वितृप्ता तमो विलिप्ता न दिशः प्रकाशाः। मेघों की घटा से समस्त आकाश आच्छादित हो गया है, न रात में तारे दिखाई देते हैं, न दिन में सूर्य। नूतन जल राशि पाकर पृथ्वी पूर्ण तृप्त हो गई है, दिशाएं अंधकार से आच्छन्न हो रही हैं, तय प्रकाशित नहीं होती हैं, उनका स्पष्ट ज्ञान नहीं हो पाता है। The sky being overcast with clouds, neither a star nor the sun seems to view. The earth is saturated with the recent downpours and shrouded in darkness. The quarters too are not discernible. महान्ति कूटानि महीधराणां धारा विदौतानि अधिकं विभान्ति। महा प्रमाणैः विपुलैः प्रपातैः मुक्ता कलापैः इव लंबमानैः। जल की धाराओं से धुले हुए पर्वतों के विशाल शिखर मोतियों के लटके हुए हारों की भांति हैं, बहुसंख्यक झरनों के कारण अधिक शोभा पाते हैं। Fully washed by showers, the gigantic mountain peaks look exceedingly charming due to numerous cascades of large dimensions falling from them like streams of pearls. शैलोफल प्रस्कल मानवेगाः शैलोत्तमानां विपुलाः प्रपाताः गुहासु सन्नादित बर्हिणासु हारा विकीर्यन्त इव अवभान्ति। पर्वतीय प्रस्तर खंडों पर गिरने से जिनका वेग टूट गया है, वह श्रेष्ठ पर्वतों के बहुतेरे झरने मयूरों की बोली से गूंजती हुई गुफाओं से टूटकर बिखरते हुए मोतियों के हारों के समान प्रतीत होते हैं। With their force getting diffused against the jutting rocks, the numerous waterfalls on the foremost of mountains sparkle like pearl necklaces, getting broken, and the pearls being scattered in caves in which peacocks are singing loudly. शीघ्र प्रवेगा विपुलाः प्रपाता निर्दौत शृंगोपतला गिरीनां मुक्ता कलाप प्रतिमाः पतन्तो महागुहोत्संग तलैः ध्रियन्ते। जिनके वेग शीघ्रगामी है, जिनकी संख्या अधिक है, जिन्होंने पर्वतीय शिखरों के निम्न प्रदेशों को धोकर स्वच्छ बना दिया है तथा जो देखने में मुक्ता मालाओं के समान प्रतीत होते हैं, पर्वतों ने उन झरते हुए झरनों को बड़ी बड़ी गुफाओं अपने गोद में धारण कर लेती है। While falling with impetuous force like streams of pearls, after having cleanly washed the lowest reaches of the mountain peaks, the numerous cascades on mountains are arrested by the bottoms of large caves. सुरताम् अर्ध विच्छिन्नाः स्वर्गस्त्रीहार मौक्तिकाः पतन्ति चातुला दिक्षु तोयधाराः समन्ततः। सूरत क्रीड़ा के समय होने वाले अंगों के आमर्दन से टूटे हुए देवांगनाओं मौक्तिक हारों के समान प्रतीत होने वाली जल की अनुपम धाराएं संपूर्ण दिशाओं में सब और गिर रही हैं। Resembling the pearls of necklaces of celestial women disjoined when pressed during sexual embrace, the peerless streams of water are falling on every side in all the quarters. निलीयमानैः विहगैः निमीलद्भिश्च पंकजैः विकसन्त्या च मालत्या गतोस्तं ज्ञायते रविः। पक्षी अपने घोंसलों में छिप रहे हैं, कमल संकुचित हो रहे हैं, मालती खिलने लगी है, इससे जान पड़ता है कि सूर्य देव अस्त हो गए।
The sun, which has remained invisible during the whole day, is concluded to have set only because of the birds retiring to their nests, the lotus flowers closing, and the malti, evening jasmine, opening their petals. वृत्ता यात्रा नरेन्द्राणां सेना पत्येव वर्तते वैराणि चैव मार्गाश्च सलिलेन समीकृताः। राजाओं की युद्ध यात्रा रुक गई है, प्रस्तुत हुए सेना भी रास्ते में ही पड़ाव डाल पड़ी है। वर्षा के जल ने राजाओं के वैर शांत कर दिए हैं और मार्ग भी रोक दिए हैं। इस प्रकार वैर और मार्ग दोनों की ही एक सी अवस्था कर दी है। The warlike expeditions of the rulers of men have been turned back, and their armies stand obstructed on the way itself. Nay, hostilities as well as the roads have been stopped and thus reduced to the same state by water. मासि प्रौष्ठपदे ब्रह्म ब्राह्मणानां विवक्षताम् अयम् अध्याय समयः सामगाना उपस्थितः। भादों का महीना आ गया, ये वेदों की स्वाध्याय की इच्छा रखने वाले ब्राह्मणों के लिए उपक्रम का समय उपस्थित हुआ है। सामगान करने वाले विद्वानों के स्वाध्याय का भी यही समय है। Now has come the time in the bright half of the month of Bhadrapada, roughly corresponding to August of the Gregorian calendar, of commencing the study of Vedas for Brahmanas belonging to that class who chant the Samaveda and wishing to study the other Vedas. विवृत्त कर्मायतनो नूनं संचित संचयः आषाढ़ीम् अभ्युपगतो भरतः कोसलाधिपः। कौशल देश के राजा भरत के 4 महीने के लिए आवश्यक वस्तुओं का संग्रह करके गत आषाढ़ की पूर्णिमा को निश्चय ही किसी उत्तम व्रत की दीक्षा ली होगी। Having finished all the works such as thatching the roof relating to his dwelling as a protection against the showers, and got together the necessities of life which may last him for the 4 rainy months, Bharata, the suzerain lord of the kingdom of Koshala, has surely undertaken his special vows relating to the 4 rainy months on the full moon of the month of Ashada, roughly corresponding to June. नूनम् आपूज्यमानायाः सरत्वा वर्धते रयः मां समीक्ष्य समायान्तम् अयोध्याया इव स्वनः। मुझे वन की ओर आते देख जिस प्रकार अयोध्यापुरी के लोगों का आर्तनाद बढ़ गया था, उसी प्रकार इस समय वर्षा के जल से परिपूर्ण होती हुई सरयू नदी का वेग अवश्य बढ़ रहा होगा। The onrush of the Saryu river, which is getting flooded, is without doubt increasing, even as the shouts of acclamation of the people of Ayodhya will be on perceiving me duly returning from the forest. इमाः स्फीतगुणा वर्षाः सुग्रीवः सुखम् अश्नुते विजितारिः सदारश्च राज्ये महति च स्थितः। ये वर्षा अनेक गुणों से संपन्न है। इस समय सुग्रीव अपने शत्रुओं को परास्त करके विशाल वानर राज्य पर प्रतिष्ठित है और अपनी स्त्री के साथ रहकर सुख भोग रहे हैं। Having fully overcome his enemy and having been reunited with his wife and established once more in his vast kingdom, Sugriva is enjoying happiness during these reigns, whose excellences are too many. अहं तु हृतदारश्च राज्याच्च महतच्युतः नदीकूलमिव क्लिन्नम् अवसीदामि लक्ष्मण। किंतु लक्ष्मण, मैं अपने महान राज्य से तो भ्रष्ट ही हो गया हूँ। मेरी स्त्री भी हर ली गई है, इसलिए पानी से गले हुए नदी के तट की भांति कष्ट पा रहा हूँ। Deprived of my wife and disinherited of my extensive kingdom, I, however, suffer in the same way as the riverbank submerged in water gets eroded, O Lakshmana. शोकश्च मम विस्तीर्णो वर्षाश्च वृष दुर्गमाः रावणश्च महान् शत्रुरपारः प्रतिभाति मे। मेरा शोक बढ़ गया है, मेरे लिए वर्षा के दिनों को बिताना अत्यंत कठिन हो गया और मेरा महान शत्रु रावण भी मुझे अजय सा प्रतीत होता है। Nay, my grief is enormous and the rains are exceedingly difficult to pass, while my great enemy Ravana appears to me as an endless expanse. आयात्रां चैव
त्वे मां मार्गाश्च वृषदुर्गमान् प्रणते चैव सुग्रीवे न मया किंचिद ईरितम्। एक तो ये यात्रा का समय नहीं है, दूसरे मार्ग भी अत्यंत दुर्गम है, इसलिए सुग्रीव के नतमस्तक होने पर भी मैंने उनसे कुछ कहा नहीं है। Seeing the roads extremely difficult to tread and a martial expedition therefore out of question, no demand was made by me on Sugriva, even though he was submissive to me. अपि चापि परिक्लिष्टं चिराद् दारैः समागतम् आत्मकार्य गरीयस्त्वाद् वक्तुं नेच्छामि वानरम्। वानर सुग्रीव बहुत दिनों से कष्ट भोगते थे और दीर्घ काल के पश्चात अब अपनी पत्नी से मिले हैं। इधर मेरा कार्य बड़ा भारी है, थोड़े दिनों में सिद्ध होने वाला नहीं है, इसलिए मैं इस समय उससे कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। I did not feel inclined to say anything to the monkey chief, who had been sore afflicted till the other day and was united with his wife after a long time, and also because of my work of conducting a search for Sita was very long and arduous. स्वयमेव हि विश्रम्य ज्ञात्वा कालम् उपागतम् उपकारं च सुग्रीवो वेत्स्यते न अत्र संशयः। कुछ दिनों तक विश्राम करके उपयुक्त समय आया हुआ जान वे स्वयं ही मेरे उपकार को समझेंगे और इसमें संशय नहीं है। Having taken adequate rest after the heavy strain he has had to bear in recovering his lost kingdom, and come to know of the time of action, which is the end of the monsoon, having arrived, Sugriva must of his own accord remember the obligation I have placed him under and try to repay it. There is no doubt about it. तस्मात् काल प्रतीक्षो अहं स्थितो अस्मि शुभलक्षण सुग्रीवस्य नदीनां च प्रसादम् अभिकांक्षयन्। अतः शुभ लक्षण लक्ष्मण, मैं सुग्रीव की प्रसन्नता और नदियों के जल की स्वच्छता चाहता हुआ शरत काल की प्रतीक्षा में चुपचाप बैठा हुआ हूँ। Having taken adequate rest after heavy strain he has had to bear in recovering his lost kingdom, and come to know of the time of action, which is the end of the monsoon. Having arrived, Sugriva must of his own accord remember the obligation I have placed him under and to try to repay it. There is no doubt about it. Therefore, keenly seeking the goodwill in the shape of his inclination to take up my work of Sugriva, as well as favorable turn of rivers, I am biding my time, O Prince, bearing auspicious marks on your body. उपकारेण वीरो हि प्रतिकारेण युज्यते अकृतज्ञो अप्रतिकृतो हन्ति सत्ववतां मनः। जो वीर पुरुष किसी के उपकार से उपकृत होता है वह प्रत्युपकार करके उसका बदला अवश्य चुकाता है, किंतु यदि कोई उपकार को ना मानकर या भूल कर प्रत्युपकार से मुंह मोड़ लेता है वह शक्तिशाली श्रेष्ठ पुरुष के मन को ठेस पहुंचाता है। A heroic soul who has been placed under an obligation by a friend is surely seized with an inclination to pay his debt, while an ungrateful soul who does not repay his debt hurts the feelings of those endowed with goodness. अथा एवं मुक्तः प्रणिधाय लक्ष्मणः कृताञ्जलिः तत् प्रतिपूज्य भाषितम् उवाच रामं स्वभिराम दर्शनं प्रदर्शयन् दर्शनम् आत्मनः शुभम्। श्री रामचंद्र जी के ऐसा कहने पर लक्ष्मण ने सोच विचार कर उसकी बुरी बुरी प्रशंसा की और दोनों हाथ जोड़कर अपने शुभ दृष्टि का परिचय देते हुए वे नियम विराम श्री राम से इस प्रकार बोले। Acclaiming the aforesaid observation of SriRama and reflecting a while, Lakshmana, when told thus, replied with folded hands as follows to SriRama of extremely pleasing aspect, thereby demonstrating his good judgment. यदुक्तम् एतत् तव सर्वम् ईप्सितं नरेन्द्र कर्ता नचिराद् हरीश्वरः शरत् प्रतीक्षः क्षमताम् इमां भवान् जलप्रपातं रिपु निग्रहे धृतः। नरेश्वर, जैसा कि आपने कहा है कि वानर राज सुग्रीव शीघ्र ही आपका ये सारा मनोरथ सिद्ध करेंगे, अतः आप शत्रु के संहार करने का दृढ़ निश्चय लिए शरत काल की प्रतीक्षा कीजिए और इस वर्ष काल के विलंबन को सहन कीजिए।
Sugriva, the lord of monkeys or ruler of men, will become before long accomplish all these desired objects of yours, which has been pointed out by you. Awaiting the autumn, bear you this obstruction caused by the rains, remaining intent on the destruction of the enemy. इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदिकाव्ये किष्किन्धाकाण्डे 28 सर्गः। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित रामायण आदि काव्य के किष्किंधा कांड के 28वां सर्ग पूरा हुआ। Thus ends Canto 28 in the KishkindhaKandam of the glorious Ramayana of Valmiki, the work of a rishi and the oldest epic. Om Shri Rama Rama Rameti Rame Rame Manorame Sahasranama Tattulyam Rama Nama Varanane. ओम आपदाम परतारम दातारम सर्वसंपदा लोकाभिराम श्री रामम भूयो भूयो नमाम्यहम्। धन्यवाद। धन्यवाद।